दो जमा दो को पांच मानने के लिए तैयार नहीं तो मैं कुरान सुनत को गलत मानने के लिए कैसे तैयार हो जाऊं मैं बिल्कुल कहता हूं कि हम बिल्कुल बाबी हैं हम बाबों वाले हैं बिल्कुल हमारा ताल्लुक है सबसे पहले नफरत की थी ना बा मैं जिन बाबों के ऊपर आपका नाज है नहीं कब्बर से निकल के डायरेक्ट मेरे साथ बात भी करे ना और कहेंगे दीन वो नहीं जो कुरान और सुनत में लिखा हुआ और वो है जो हमने नसल दर न तो दो मिनट में मैं बुजुर्ग गायब कर दूंगा आपका पढ़ूंगा ला हौला वला इल्ला बिल्ला शैतान होगा चीख मार के उधर से चला जाएगा कोई कब्र से वो बाहर निकल नहीं सकता ये अल्लाह का फतवा है सूरह यासीन में और सूरत वाक्य में कि जो मर गया ना वो वापस नहीं आ सकता हजरत ईसा सलाम भी जो मुर्दा जिंदा करते हैं वो दुनिया में वापस नहीं आता था वो वक्ती तौर तो पर सिर्फ उनके नबी होने की गवाही देता था और ये सिर्फ ये हजरत ईसा का ही मुर्जा है चलता फिरता नहीं था बस मुर्दा वो होता फिर वापस दोबारा जाता मुर्दा नहीं वापस आ सकता दुनिया में नॉट एट ऑल

वल्लाह अगर मैं कुरान सुनने से आपको हवाले देना शुरू करूं ना और मैं आपको बताऊं ना तो आप बड़ी बड़ी हस्तियों पर गुस्ताखी का फतवा लगा देंगे चले मैं आपको हसूल बरकत के लिए एक बात बता देता हूं सही बुखारी में कम अज कम चार जगह पर सईदाना अबू बकर का खुतबा आया है नबीस्लाम की मैयत के ऊपर हदीस के अल्फाज हैं कि सईदना वक्कर आए हजर आयशा में दाखिल हुए इस्लाम की मुबारक चादर आपके मुबारक चेहरे से हटा कर माथे पर बोसा दिया और कहा के नबी आप पर अल्लाह दो मौतें जमा नहीं करेगा एक मौत आपको आनी थी वो आ गई अब आखरत की हमेशा की ज़िंदगी है या नहीं बाहर आकर खुतबा देने लगे तो देखा सईदना उमर ने तलवार उठाई और वह कह रहे हैं कि जो कहेगा नबीम मर गए मैं उसे कतल कर दूँगा तो इसी का जवाब असल में सईदना अबू बकर ने दिया क्योंकि हजरत अबू उमर समझते थे कि रोमन और पर्शियन अंपायर के गिरने की प्रोफिस नबी इस्लाम ने की हैं तो अभी तो वो गिरी नहीं है आप जा ही नहीं सकते तो जिस तरह मूस इस्लाम चालीस दिन के लिए कोतू पर चले गए थे नबील इस्लाम भी वक्ती तौर तो पर गए हैं डॉर्मेंट कंडीशन में वापस आ जा जाएंगे फिर तो उसकी नफी की दो मौतें नहीं होंगी अब आपको चूंकि मौत आ चुकी है अब वापस नहीं आप दुनिया में आएंगे अब आखरत की जिंदगी है और हम दो सलाद के बाद अबू बकर ने पहला जो जुमला बोला पूरे कॉन्फिडेंस पूरे पैशन के साथ वो पाकिस्तान के कानून 295 सी की जो ये एक्सप्लेनेशन मानते हैं मौलवी उसमें तो वो गुस्ताखाना बनता था मेरे नजदीक नहीं इनके नजदीक और हमने सोशल एक्सपेरिमेंट किया है लोगों से पूछ के कि अगर कोई शख्स इस तरह कहे तो लोगों ने बहुत बड़ा गुस्ताख है जिसने ये कहा है। तो में बताया वह है क्या कहा अला आगाह हो जाओ मन का ना या अबू मोहम्मद मोहम्मद मात जो कोई भी तुम में से मोहम्मद की इबादत करता है या करेगा वो जान ले के मोहम्मद मर चुके हैं वह नहीं फरमा चुके मर चुके मात और फिर आप रजी अल्लाह तुमने साथ ही फरमाया वह मन का नबूल फ इन और जो कोई अल्लाह की इबादत करता है और करेगा वो जान ले कि अल्लाह को कभी मौत नहीं आएगी वो हमेशा जिंदा रहेगा अब मेरा सवाल है कि साहबा में कौन नबी इस्लाम की इबादत करता था तो ये फर्जी जुमला क्यों बोला ये होते तो ये कहते हो ले मेम्बर तो थल्ले फर्जी जुमले बोलना शिर खत्म हो चुके हैं और तू फर्जी गलां करना है नहीं पता कि इबादत करनी है फर्जी जुमला है ना हाँ कुरान की आयत पेश करने का तो राइट था वो आयत भी पढ़ी उन्होंने इन अज़ुमर आयत नंबर तीस ए अभी तुम्हें भी मरना है तुम्हारे मुखालफिन को भी मरना है फिर सूर्य की आयत नंबर वन फोर्टी फोर भी तलावत की वमां मोहम्मद उन रसूल कदखलत रसूल अफा इमाता औोती मोहम्मद तो नहीं मगर एक रसूल अगर ये मर जाए कत्ल हो जाएं और पाकिस्तान में ये वसाल फरमा जाएं या शहीद हो जाएं तो क्या तुम दीन से उल्टे कदम फिर जाओगे ये आयत उन्होंने अपनी बात के सबूत में दी ये आयत ही काफ़ी थी अपना फर्जी जुमला क्यों बोला ये कहता है ना जी हदीस में अल्फाज होते ही नहीं आयत में नहीं है क्यों बोलता है लेकिन उसके मुखालिफ नहीं होते हैं उसको स्पोर्टिव होते हैं वह बोलता हूँ तो जनाब आपके दिमाग में ड्रिल होती है ना सर उसके बयान तो समझ नहीं आती मैं जब भी हदीस उसमाईने जैद वाली बयान करता हूँ बुखारी और मुस्लिम से कि जब एक मैदान जंग में एक काफिर उनके तलवार के नीचे आया तो उसने उसको कलमा पढ़ दिया फिर भी उन्होंने उसे कत्ल कर दिया और बाद में दिल में कलक आया कि मुझसे गलती हुई है नबील इस्लाम को खुद ही जाके बता दिया सुल्ला उसने कलमा पढ़ा था आपने फिर मैं क्या तूने उसको कलमे के बाद भी कत्ल कर दिया कहा यारसुल्लाह इसलिए कि वो डर के कलमा पड़ आपने फरमाया क्या तूने उसका दिल चीर लिया था उसामा तू क्या करेगा जब वो क्यामत वाले दिन कलमा पड़ता हुआ अल्लाह के हुजूर तेरे खिलाफ मुकदमा कायम कर देगा उसामा तू क्या करेगा उसामा तू क्या करेगा आप ये जुमला रिपीट करते रहे हती के हजरत उसामा कहते हैं मेरे दिल में ख्वाहिश हुई आज से पहले मैं काफिर होता आज कलमा पढ़ के मुसलमान होता और मेरा यह गुना तो कम अज कम धूल जाता तो यह अधीश के अंदर मैं एक जुमला बोलता हूँ जो उसमें लिखा नहीं है लेकिन वही है जिस तरह हजरत अबू बकर ने जो कुछ बोला वो कुरान दी लिखा कोई नहीं हुआ था मन मनकाना तो मैं क्या जुमला बोलता हूं कि हजरत उसामा ने यह नहीं कहा कि जी अरसल्लाह मैंने दिल चीर लिया था क्योंकि मेरे घोड़े के कदमों से जो खाक उड़ेगी और वो मेरे घोड़े के नथनों में बैठेगी उसको भी कोई उम्मत का बड़े से बड़ा बुजुर्ग गौस कुतुब वली नहीं पहुंच सकता और वो तो सारे दिल का हाल जान लेते हैं उनको तो कशफुल कबूर भी हो जाता है तो मैं तो उनका इमाम हूं मुझी यहाँ मैंने दिल चीर के देख लिया था मेरे से तो कोई चीज़ छुपी नहीं रही मुझे तो इल में गायब भी है ये जो मैं एनालिसिस करता हूं ना ये असल में उनके दिमाग में करता है ड्रिल जिन्होंने उन्हें हदायत लेनी है और जो गुमराहई पर तुले हैं ना उनको ये तलवार की तरह उनके दिल पे जाके लगता है वो तो कहते हैं जनाब ये चीज़ तो शक्ल भी नहीं हमने देखनी है ही गुस्ताख है सर आपने इज़्ज़त वक्र के साथ भी यही कुछ करना था अगर आपको ये बताया ना जाए कि उनका ख़ुतबा है क्योंकि तो आप लोगों ने तो कहानी कराई है कि नबीलाम को जिंदा दफनाया गया जी वो आपको जब दफना रहे थे उस वक्त भी होंठ हिल रहे थे और उम्मती उम्मती की आवाज़ें आ रही थी जी ये द्योबंद मदरसे के बानी कासिम नानोतवी ने अपनी किताब आब हाथ में लिखा है या तो नबी वाली किताब में वो साहबा जिन्होंने अपनी जान दी हैं हज़ूर को बचाने के लिए उन्होंने ज़िंदा आपको दफना दिया ज़ाहिर अडी फिर ओंठ तो फिर अगर हिल रहे थे आखरत की जिंदगी में तो ओंठ नहीं हिलते आखिरत की ज़िंदगी में तो सांस भी नहीं होता आखिरत की ज़िंदगी में टॉयलेट भी नहीं होता ये तो सारी दुनियावी ज़िंदगी की चीज़ है और अब्बास रिजवी साहब जो बरेलवी आलिम है उन्होंने हयातुलनबी पर किताब लिखी जो इमाम बई हकी की किताब है ना फ़ी हयातलम्बियाबूर उसकी शरह लिखी उन्होंने तो उसमें उन्होंने आब याद के इस जुमले को कोट करके कहा कि तुम लोग जो है ना वो उसको कासम नौतवी को कुछ नहीं कहते हैं हमारा कम अज़ कम ये वाला कीदा नहीं जो द्योबंदियों का है हम कहते हैं कि वजूर फौत हो गए हैं तो उन्होंने यातुल नबी पे उनको भी टांट किया है कि इनका जो यात नबी है सभी ज़्यादा गलूपे पे बनी है ये खाली मैंने नहीं गिरफ्त की है तो इलमी तरीके से मामला को लेके चले अब ये मैंने ये सारी बातें कोई पॉइंट्स में लिखी नहीं हुई थी ये तो मैं फिर दो तीन घंटे बोलता रहूंगा बातें ख़त्म नहीं होंगी लेकिन जो जो मैं समझता हूँ ना जरूरी मैं उसको साथ साथ क्लियर करूँ ताकि आपको ये बात समझ आ जाए कि ये गुस्ताखी और जो बेदबी का फतवा लगाते हैं ना ये खाम खाए हालांकि आप लोग गवाह हैं मैं हमेशा आला हजरत इमाम अहमजा बिरलवी साहब कहता हूं हालांकि मुझे कई लोगों ने कहा आला हजरत क्यों कह रहे हैं तो क्या फर्क पड़ता है अगर आला हजरत लफ्ज सुन के कोई बंदा तोहिद मानने के लिए तैयार तो मैं दस दवा आला हजरत कहने के लिए तैयार हूं ठीक है उनके बकौल है ना क्या फर्क पड़ता है मैंने हमेशा कहा अशरफली थानवी साहब तो क्या ये ब्रिलवी उलमा कहते हैं दूसरों को ये कहते हैं मरहूम अपने को कहते हैं रहमत ला ये इन्होंने नाम रखे हुए इवन तारिक जमी साहब जैसे ही मॉडरेट शख्सियत भी उन्होंने कहा मौलाना आम रजा खां बरेलवी मरहूम उन्होंने भी रहमत नहीं कहा उनकी ऑडियो रिकॉर्डिंग मौजूद है अगर आप कहते हैं ना वो कह सकते हैं उनको क्या आप कहते हैं हाँ जी कभी नहीं कहेंगे सर कैसे कहें वो मैं आपको एंड पे बताऊंगा क्यों नहीं कह सकते वो मैंने आखिर में रखा हुआ है पांचवा मुकदस जो जुर्म है वो मैं एंड पे आपको बताऊंगा तो हम लोग तो अल्लाह के शुक्र एहतराम से नाम लेते हैं वरना यकीन करें जिन लोगों ने चिश्ती रसूल्ला या अशल थानवी रसूल्ला में पढ़ाए या डोर्स किए ये किताबों में छापे ये सही जो उम्र के ज़माने में होते तो आप क्या समझते हैं हर तो ने इनको ज़ुबान से समझाना था टी वी पर आ लोग बड़े बड़े नरमानंदाज़ में बात करते हैं आप लग से उनकी ज़रा वीडियोज़ देख लें वो लीक होती हैं तो फिर आपको पता चल जाता है कि किस किस्म की वीडियोज़ उनकी लीक होती हैं ये पिछले दिनों हमारे एक बाबा जी की वीडियो नहीं थी लीक हुई बादशाही मस्जिद जो द्योबंदियों के पास है चूँकि बिरलवी देवबंदी और एहले दोनों को वाबी कहते हैं तो जान मग़रब शुरू हुई मजार पे ये नाइन्थ ऑफ नवंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी की बात है वीडियो रिकॉर्ड मौजूद है तो उन्होंने कहा जी उठो जी चलो जी इन्ही जान है ए रिसा दे सूर ने कहना चलो जी ठीक तो है सर ये इतना बड़ा उन्होंने इस जुमले की शराह पे किताबें लिखी जा सकती है जो उन्होंने कहा है एक उन्होंने समुंदर कुजे में बंद कर दिया है ये बेशक कहते रहे एक तस्वीर में पुरोए में हम हमारे मुतालबात आपके सामने हैं हम आपको बारहा यह कह चुके हैं कि बंदी और बरेलवी एक तस्बी की तरह हो चुका है एक कुवत और ताकत बन चुका है तो तस्बी वर्ड क्यों ना परे सुटी है ठीक है फिर तो भी तोफीक नहीं हो रही ये इनका अपना ही अंदाज होता है बात करने का मैं जो कुछ बयान करता हूं पैशन के साथ इलमी दराय रखता हूं कभी कबार कोई स्लिप ऑफ टंग हो जाए तो वो पूरे का पूरा मेरा एक समझ ले नेगेटिव नहीं होता ओवरऑल मैं ही हूं आला हजरत लफ्ज बोलता हूं अशरी थानवी साहब बोलता हूं इमाम तहमिया बोलता हूं ठीक है ना कभी मैंने नहीं कहा गुस्ताख भी उन्हें इस तरह करके मैं एक लफ्ज सा जोड़ बोल के तो साथ बोलूं इस तरह ये तो एहतराम से एक दूसरे का नाम नहीं लेते रह गया पैशन तो ये तो नबी इस्लाम का स्टाइल है सही मुस्लिम में हदीस है और ये हदीस इमाम जाफर ने रवायत की है इमाम मोहम्मद बाकिर से जो मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन बिन अली हैं यानी हुसैन बिन अली के पोते इमाम जैन के बेटे और उन्होंने जाबर बिन अब्दुल्ला से कि नबी नबीलाम जब कभी भी मेबर पर चढ़ते तो आप अल इस्लाम जब तकरीर करते तो आपकी आवाज बुलंद हो जाती गुस्से में इजाफा हो जाता आंखें सुर्ख हो जाती जिस तरह कोई जर्नैल अपनी फौज को तैयार कर रहा हो इस तरीके से आप जब भी मेंबर पर चढ़ते तो गुफ्तु करते थे ये पैशन वाला स्टाइल सुन्नत स्टाइल है इस स्टाइल का मजाक उड़ाना नबील इस्लाम का मजाक उड़ाना है नाउजिला लेकिन चूंकि इन जायलों को पता ही नहीं ना इन्होंने कुरान पढ़ा ना हदीस ये तो अपनी फिक की किताबें और दौरे हदीस करते हैं और उसके बाद फिर इनको वो दौरा हदीस सही तरह किया नहीं होता भी इनको दौरे ही पढ़ते रहते हैं अपनी फिक के पूरा दौरा हदीस किया होता तो इनको कुछ पता चलता इनको फिक के दौरे पढ़ते रहते हैं फिर ये सही मुस्लिम में टू थाउजेंड फाइव नंबर हदीस है तो ये नबील इस्लाम का स्टाइल है और उसके बाद आप कहते मैकयामत इस तरह साथ भेजेंगे जिस तरह ये दो उंगलियाँ और फिर आप कहते फ़ा न खैर हदी थी किताबुल्ल व व ख़ैर हदीहादी महमदिन सल्हसम व शरल महत वह बिदा वक़ुल ये आपका खुतबा हुआ करता था वसम अबिलज़ाम किसी आलम दीन के साथ मेरा कम्पेरज़न ना करवाएं करवाना है आपने पैशन का तो डॉक्टर इसरार साहब से करवाएं तो आपको वहां पे भी ये स्टाइल नजर आएगा रह गया मेरे मौजूद तो वो तो दुनिया में किसी ने उन मौजुआत को टच नहीं किया क्योंकि उसके साथ तो बहुत बड़ी दुनियावी नुकसान इवन जान का नुकसान जोड़ा हुआ है लिहाजा कहना जी तारा जमीर साहब कितना मीठा बोलते हैं जी मुझे वो लेक्चर बताएं जिसमें उन्होंने चिश्ती रसूल्ला और रसल थानवी रसुल्ला का रद्द किया और बड़े मीठे अंदाज में लोगों को समझाया कि ये कलेमांत नहीं होते या आप भी कह के रिकॉर्ड करवा दें तो आप दो मुख्तलिफ चीजों को कंपेयर करवा रहे हैं आप गॉफ के बॉल का मुकाबला क्रिकेट के बॉल के साथ करवाना चाह रहे हैं उनके टॉपिक्स ही नहीं है